Hello students, welcome to PCA Classes Online. This is the official channel of Prerna Coaching Academy. If you are new to the channel, please do subscribe to the channel and press the bell icon so that you never miss an update. This is part 3 of the series Money and Credit, which is from class 10, Economics. The links for part 1 and 2 are given in the description box below. We will also be recording part 4 of the series, so do stay tuned and keep watching our videos so that you can understand the entire chapter. So let us now begin. In this session, we will be talking about credit. So what exactly is credit? So credit is basically an agreement by which lenders provide or lend money, goods or services to borrowers on the promise of future repayment. So iska kya matlab hai? Matlab credit hota hai jab aap kisi se paise ya ho sakta hai koi like goods bhi agar aap borrow karo aur aap unhe kaho ki aap abhi hame de dijiye paise lekin hum use future mein kabhi na kabhi repay karenge. So this is not like charity ki aapne bas paise de diye. To credit mein wahi hai ki aap expect karte ho ki wo jo paise hain wo baad mein return kiye jayenge. और क्या टर्म्स पे किए जाएंगे, टर्म्स ऑफ क्रेडिट क्या होते हैं, ये हम आगे जाके आज के लेसन में डिस्कस करेंगे कि क्या डॉक्यूमेंट्स होते हैं, फॉर्मल क्रेडिट कैसे होता है. लेकिन उससे पहले मैं आपके साथ दो स्टेटमेंट्स डिस्कस करना चाहूंगी. फर्स्ट है कि क्रेडिट प्लेस अ वाइटल एंड पॉजिटिव रोल एंड क्रेडिट पुशेस द बोरोअर इनटू अ सिचुएशन फ्रॉम विच रिकवरी इज वेरी पेनफुल. दीज आर बोथ ऑपोजिट स्टेटमेंट्स. एक स्टेटमेंट कह रही है कि क्रेडिट एक पॉजिटिव और वाइटल इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और दूसरी स्टेटमेंट कह रही है कि क्रेडिट जो बोरोअर है उसको एक ऐसी सिचुएशन में डाल सकता है जिससे उनके लिए रिकवर करना मुश्किल हो. तो ऐसा कैसे होता है कि एक ही चीज के इतने डिफरेंट इफेक्ट्स हो सकते हैं, ये हम दो एग्जाम्पल्स के थ्रू डिस्कस करेंगे जो एग्जाम्पल्स आपकी बुक में भी गिवन है. पहला एग्जाम्पल है सलीम द शूमेकर का और दूसरा एग्जाम्पल है स्वप्ना की क्या प्रॉब्लम है. तो हम पहला एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं. तो सलीम गॉट एन ऑर्डर फॉर वॉज अ शू मेकअप. ही गॉट एन ऑर्डर फॉर 3000 पेयर्स ऑफ शूज बट ही रियलाइज कि जो उसके पास स्टाफ थी, कैपेसिटी थी, वो इतनी नहीं थी कि वो 3000 ऑर्डर्स को फुलफिल कर सके. सो व्हाट डिड सलीम डू? सलीम वेंट टू अ लेदर मर्चेंट एंड सेड कि आप मुझे रॉ मटेरियल लेदर दे दो और मैं आपको जब मेरे शूज हो जाएंगे उसका मनी बाद में दे दूंगा. तो जैसे मैंने कहा था दैट क्रेडिट कैन बी अबाउट मनी बट ऑल्सो गुड्स. तो इस केस में उसने कोई गुड बोरो करके बोला है कि इसके पैसे मैं आपको जब मेरा ऑर्डर फुलफिल हो जाएगा तब दूंगा. और सेकंड केस में व्हाट ही डिड वाज दैट ही वेंट टू अ बोरो सॉरी टू अ मनी लेंडर एंड ही सेड दैट कैन यू गिव मी एडवांस पेमेंट फॉर 1000 पेयर्स ऑफ शूज. सो इसका क्या मतलब है? उसने कहा कि आप मुझे अभी पैसे दे दो, तो अगर से एक शू 10 रुपए का होता तो आप मुझे अभी 10,000 रुपए दे दो और फिर मैं जब मेरी प्रोडक्शन हो जाएगी आपको इसके बदले 1000 पेयर्स ऑफ शूज दे दूंगा एट द एंड ऑफ द साइकिल जब मेरी प्रोडक्शन हो जाती है. Using the money that he borrowed from the money lender, he was able to hire more staff and for people to do the work on the shoes. और ultimately Salim जो था वो time से अपना order complete कर पाया, उसने order को deliver किया और अच्छा profit भी make किया और लोगों को जो पैसे उसने borrow किए थे वो return भी किए time से. तो इस case में what happened? Credit allowed him to meet the working capital needs of production. जब आप production करते हो तो आपकी needs जो होती है orders के हिसाब से वेरी करेगी. How many workers you need, how much raw material you need. So credit allowed him to meet those needs and complete production on time and earn a profit. And in this way, credit played a vital and positive role in his life. At the end of it, Salim was better off taking the credit than he was without. अगर उसने पैसे borrow नहीं किए होते, वो order नहीं meet कर पाता, वो profit नहीं ले पाता. So credit allowed him to be better off at the end. So ye ho gaya an example of the positive role that credit can play. But it's not necessary ki credit hamesha sabke liye positive role hi play karta hai. Aisi situation bhi ho sakti hai jab credit lena can actually be harmful for someone. So ye hamara second example hai jo Swapna ki problem hai. So Swapna was a small scale farmer jo apne 3 acres of land pe groundnuts grow karti thi. तो स्वप्ना ने जैसे हार्वेस्टिंग सीजन होने से पहले एक लोन लिया मनी लेंडर से और फिर उसने ग्राउंडनट्स ग्रो किए. लेकिन क्या हुआ कि बीच में ड्यूरिंग द सीजन द क्रॉप्स वर अटैक्ड बाय पेस्ट्स. इवन दो उसने एक्सपेंसिव उस पर पेस्टिसाइड वगैरह भी स्प्रे किया, वो अपनी क्रॉप्स को नहीं बचा पाई और क्रॉप फेल हो गया. क्योंकि क्रॉप फेल हो गया, नाउ शी डिडंट हैव द मनी टू पे बैक टू द मनी लेंडर क्योंकि उसने पैसे लिए थे. अगर क्रॉप सक्सीड होता तो वो उसे पे बैक कर पाती. फिर अगले साल एक नया हार्वेस्टिंग सीजन आया, अगेन शी हैड टू टेक अ लोन फॉर द प्रोडक्शन में जो सारी सप्लाइज होती हैं उसके लिए उसे लोन लेना पड़ा. और इवन तो उसका क्रॉप उस सीजन में नॉर्मल था,
इतने पैसे वो नहीं अर्न कर पाए कि वो उस साल का भी लोन पे बैक करे और पिछले साल का भी लोन पे बैक करे। तो इसी वे में अगर क्रॉप आपका, अगर आपका क्रॉप सक्सेसफुल नहीं होगा, बहुत ज्यादा सक्सेसफुल नहीं होगा, इसी वे में हर साल बाय साल जो डेट है वो उसकी बढ़ती जा रही है। सो द फार्मर इज पूरा टाइम कॉट इन अ डेट ट्रैप। तो इसका मतलब यही हुआ, द डेट ट्रैप इज वेयर यू ओ सो मच मनी एंड यू आर नॉट एबल टू पे बैक द मनी। सो इन दिस वे द क्रेडिट हैज पुश्ड द बोरोवर इनटू अ सिचुएशन फ्रॉम व्हिच रिकवरी इज वेरी पेनफुल। एंड दिस हैपेंस अ लॉट इन रूरल एरियाज, क्योंकि रूरल एरियाज में जब लोग फार्मिंग करते हैं, स्मॉल स्केल फार्मर्स स्पेशली, जिनके पास इतना कैपिटल नहीं होता कि हर सीजन के लिए दे हैव द मनी टू परचेज द इनपुट्स। और फार्मिंग में बहुत एक्सपेंसिव इनपुट्स यूज होते हैं, सीड्स, फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड्स, तो दे बोरो मनी, लेकिन वेदर दे आर एबल टू पे बैक इज कम्प्लीटली डिपेंडेंट ऑन हाउ द क्रॉप टर्न्स आउट टू बी। एंड दैट कैन डिपेंड ऑन बहुत सारी चीजों पर डिपेंड करेगा क्रॉप, जैसे बारिश कैसी आए, पेस्ट कैसे आए, उनके कंट्रोल के बाहर होता है। तो इफ द क्रॉप फेल्स दे आर कॉट इन अ डेट ट्रैप। तो ये दो एक सिचुएशंस हैं जिसमें क्रेडिट कैन बी पॉजिटिव एंड सिचुएशंस इन व्हिच क्रेडिट कैन बी नेगेटिव। एंड आई होप दीज एग्जांपल्स आर क्लियर टू यू, दीज एग्जांपल्स आल्सो इन योर टेक्स्ट बुक। और फिर फाइनली हम डिस्कस करना चाहेंगे टर्म्स ऑफ क्रेडिट। टर्म्स ऑफ क्रेडिट क्या होता है? तो क्या ऐसा होगा कि अगर आप किसी के पास गए और आपने कहा मुझे पैसे चाहिए, वो आपको सीधा सीधा कैश हैंड नहीं करेंगे? तो कुछ टर्म्स होते हैं, बिकॉज क्रेडिट इज एसेंशियली एन अग्रीमेंट कि आई विल गिव यू मनी एंड यू विल गिव इट बैक टू मी ऑन दीज टर्म्स। सो टर्म्स ऑफ क्रेडिट इज बेसिकली दोज थिंग्स which are sort of written into the agreement or the contract that you have to meet to be able to take the loan. तो इसमें examples क्या होते हैं? तो पहला example है collateral. What is collateral? Collateral होता है कि say आपके पास कोई asset है, land, car, कोई भी asset, gold, jewelry, ऐसे होता है usually. तो the borrower can put this as collateral. इसका मतलब ये हुआ that this is my way of ensuring the lender कि अगर मैं आपके पैसे वापस नहीं दे पाती हूँ तो यू कैन टेक दिस एसेट एंड यू कैन इवन सेल इट टू रिकवर द मनी दैट आई बोरोड फ्रॉम यू। तो इट इज अ वे ऑफ द बोरो ऑफ द लेंडर टू इंश्योर कि उनका कोई सेफ्टी हो, अगर आप पैसे वापस नहीं दे पाते हो तो दिस इज द कोलैटरल दैट दे कैन सेल एंड अर्न सम ऑफ दैट मनी बैक। तो ये कोलैटरल एक गारंटी की तरह वर्क करता है कि आई एम पुटिंग दिस एज अ गारंटी, आई विल पे यू बैक, इफ आई एम नॉट एबल टू पे यू बैक तो आप इसको सेल कर सकते हो। तो दैट इज कोलैटरल। सेकेंड, रेट ऑफ इंटरेस्ट। रेट ऑफ इंटरेस्ट फिक्स्ड होता है, आप जब लोन लेते हो तभी आपको पता होता है इतना रेट ऑफ इंटरेस्ट है। ऐसा नहीं होगा कि 6 महीने में वो 6% था, 8 महीने में फिर वो 8% हो गया। रेट ऑफ इंटरेस्ट टर्म्स ऑफ क्रेडिट में स्पेसिफाइड होता है। और फाइनली डॉक्यूमेंट्स, लाइक अगर आप हाउसिंग लोन ले रहे हो और इफ यू आर टेकिंग एन एजुकेशन लोन, आपको हाउसिंग लोन के लिए इसमें कोई डॉक्यूमेंट शो करना होगा कि आप ये हाउस परचेज कर रहे हो, इसके ये डीड्स हैं। एजुकेशन लोन ले रहे हो तो आपको कोई डॉक्यूमेंट शो करना होगा, ये डिग्री के लिए आप लोन ले रहे हो, तो दीज आर द डॉक्यूमेंट। सो टर्म्स ऑफ क्रेडिट इज बेसिकली दोज कंडीशंस एंड टर्म्स जिसके बेसिस पे आपको क्रेडिट मिल सके लेंडर से, एंड दिस यूजुअली इंक्लूड्स थिंग्स लाइक कोलैटरल, रेट ऑफ इंटरेस्ट एंड डॉक्यूमेंट्स। सो आई होप यू अंडरस्टूड व्हाट टर्म्स ऑफ क्रेडिट आर एंड व्हाट क्रेडिट इज, एंड स्टे ट्यून्ड फॉर पार्ट 4 ऑफ दिस वीडियो। थैंक यू।